दोस्तों, आप सभी का प्रेम सागर के चैनल में स्वागत है। आज मैं बताऊंगा कि जिनका सिलेक्शन होगा या जो एग्ज़ाम दे चुके हैं वे सोच रहे होंगे कि आगे प्रोसेस क्या है। तो जो भी कट ऑफ क्रॉस करेंगे, जेएसएससी के द्वारा जो भी कट ऑफ निर्धारित किया जाएगा वो कट ऑफ जो क्रॉस करेंगे तो उसका जो आगे का प्रोसेस है उस प्रोसेस का है नाम कंप्यूटर। जिसे आप पंचायत सचिव के लिए अप्लाई किए होंगे, तो कोई खाद्य सार्वजनिक वितरण जो है उसके लिए अप्लाई किए होंगे। तो जिनका टाइपिंग टेस्ट होगा और जिनका टाइपिंग टेस्ट नहीं होगा किनका, मैं उसके बारे में बताऊंगा। तो सबसे पहले जो कंप्यूटर चालान टेस्ट जो होगा, ठीक है, तो कंप्यूटर चालान टेस्ट के लिए 2.5 गुना स्टूडेंट का सिलेक्शन किया जाएगा, ठीक है। अब सिलेक्शन होने के बाद जिन्होंने पंचायत सचिव का पद दिया है कि देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, पंचायत सचिव के पद का विकल्प देने वाले अभ्यर्थियों के संदर्भ में आयोजित कंप्यूटर चालान परीक्षण में, देखिए जिन्होंने पंचायत सचिव के लिए जो पद के लिए विकल्प दिया है उनका क्या होगा, MS वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट, ईमेल भेजने एवं प्राप्त करने इत्यादि के व्यवहार ज्ञान का परीक्षण किया जाएगा, ठीक है। इनका परीक्षण किया जाएगा और इसके अधीन जो है पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन तैयार करने के लिए अनुच्छेद पैराग्राफ, एक्सेल पर जांच के लिए औसत, प्रतिशत, जोड़ घटाव इत्यादि से संबंधित आंकड़े अभ्यर्थियों को दिए जाएंगे, ठीक है। प्रश्न के अनुसार इनका उत्तर तैयार कर अभ्यर्थी द्वारा आवेदन पत्र में रजिस्टर्ड ईमेल से प्रश्न में दिए गए ईमेल पर भेजना होगा, ठीक है। अब जो प्रश्न दिया जाएगा उसके बाद उसका आपको उत्तर तैयार करके आवेदन पत्र में उसे रजिस्टर्ड ईमेल के द्वारा आपको भेजना होगा, ईमेल करना होगा, ठीक है। आपको अपने ईमेल से उसको आपको रिप्लाई करना पड़ेगा। और प्रत्येक जो पार्ट होगा, प्रत्येक खंड में अधिकतम जो होगा 25 अंक होगा, ठीक है। और कुल कितना अंक होगा, 100 अंक निर्धारित रहेंगे। कंप्यूटर योग्यता एवं चालान परीक्षण में उत्तीर्णता प्राप्त करने के लिए अभ्यर्थी को 40 अंक लाना अनिवार्य है, ठीक है। 40 अंक लाना अनिवार्य होगा। उससे कम अंक लाने वाले अभ्यर्थी कंप्यूटर योग्यता एवं चालान परीक्षण में अनुत्तीर्ण घोषित होंगे, ठीक है। तो ये जो प्रोसेस है वो अभी कट ऑफ आएगा, रिजल्ट आएगा, रिजल्ट आने के बाद जो पास होंगे उसके बाद का ये प्रोसेस, ठीक है। उसके बाद जिन्होंने खाद्य सार्वजनिक वितरण एवं उपभोक्ता मामले विभाग अंतर्गत जिला उपभोक्ता विवाद निवारण फोरम के असुपालिक के पद के विरुद्ध आवेदन को मुख्य परीक्षा, यानी कि मुख्य परीक्षा तो हो चुका है, तो पंचायत सचिव के अलावा जो अलग पोस्ट है उनके लिए ये सारा चीज़ लागू होगा। उनके लिए क्या है, कौशल परीक्षण का पाठ्यक्रम निम्नवत होगा। जैसे हिंदी टाइपिंग होगा उनका 30% प्रति मिनट, हिंदी आशुलेखन, मतलब इसको बोलते शॉर्ट हैंड बोलते हैं, 80 शब्द प्रति मिनट, अंग्रेजी टाइपिंग 40 शब्द प्रति मिनट, और अंग्रेजी यानी कि अंग्रेजी में शॉर्ट हैंड 100 शब्द प्रति मिनट। तो आप कंफ्यूज नहीं होइएगा, जिन्होंने पंचायत सचिव का विकल्प चुना है उनके लिए टाइपिंग नहीं होगा, उनके लिए बस ये पूछा जाएगा वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट इससे रिलेटेड। और जिन्होंने पंचायत सचिव के अलावा जो दूसरे पोस्ट हैं उनके लिए जो अप्लाई किए हैं उनका टाइपिंग टेस्ट होगा, ये सारा, ठीक है। ये कौशल परीक्षण में उत्तीर्णता के लिए अनारक्षित, अत्यंत पिछड़ा वर्ग, अनुसूची 1 व अनुसूची 2 के अभ्यर्थियों को हिंदी टंकन में 30 शब्द प्रति मिनट तथा हिंदी वास्तुलेखन में 80 शब्द प्रति मिनट एवं अनुसूचित जनजाति के लिए हिंदी टंकन में 25 शब्द प्रति मिनट तथा हिंदी आशुलेखन में 80 शब्द प्रति मिनट गति होना अनिवार्य। मतलब जो जनरल और OBC के कैंडिडेट है उनका क्या होगा, 30 टंकन, हिंदी टंकन 30 शब्द प्रति मिनट और हिंदी आशुलेखन 80 शब्द है। और जो SC ST हैं उनके लिए 25 शब्द प्रति मिनट टाइपिंग टंकन, हिंदी टंकन, ठीक है। और हिंदी आशुलेखन जो है
हिंदी लेखन जो है वह है 80 शब्द प्रति मिनट। ठीक है। अंग्रेजी टंकन एवं श्रुत लेखन में उत्तीर्णता अतिरिक्त योग्यता मानी जाएगी। ठीक है। तो दोस्तों ये था इसका वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। और मैं आखिरी बार बता देना कि ये जो कट ऑफ ये जो मैंने बताया है वो अलग अलग पोस्ट के लिए अलग अलग है। पंचायत सचिव के लिए अगर आप पोस्ट अप्लाई किए हैं तो आपको टंकन का टाइपिंग टेस्ट नहीं होगा, आपको ये सारा जो मैंने बताया अभी MS वर्ड एक्सेल के बारे में वही होगा। और उसके अलावा जिन्होंने ये दूसरे पोस्ट के लिए अप्लाई किया है उनका टाइपिंग हुआ। चलिए धन्यवाद।